तो झील फट गई कोई ऊपर। हर कुछ जी, हर कुछ। ये तो बहुत ही विकराल विकराल। अपनी वीडियो बना, अपनी शिक्षा आप बहुत ज्यादा ब्लॉक है इधर में, अभी भी ज्यादा पानी है, वो सारा बह गया रोड तुम्हारा। क्या है ये कितना बड़े जिस ऊपर बंदे खड़े थे वो भी गया नहीं। हाँ ये तो बड़ा पंगा हुई, ये खुलने वाला भी कई दिन। अभी इसको रोकेगा, फूल नहीं जाए, पिछले इसको रोक दिया बाहर, तो ये फिर आ गया दोबारा।